नमस्कार। आयुर्वेदा द साइंस ऑफ लाइफ चैनल पर एक बार आप सभी का फिर से वैद्य गोपाल नारायण शर्मा की ओर से बहुत बहुत स्वागत। आज का हमारा द्रव्य है विभीतक यानी बहेड़ा। त्रिफला के 3 द्रव्य होते हैं, हरड़, बहेड़ा, आंवला। उसमें से एक यह है बहेड़ा। भाव प्रकाशकार आयुर्वेद की जो लघुत्रयी का एक ग्रंथ है, उसके अनुसार भाव मिश्र कहते हैं विभीतकम स्वादुपाकम कसायम कफपित्तनुत उष्णवीर्यम हिमस्पर्शम भेदनम कासनाशनम। यानी यह तासीर में गर्म है, स्वाद में मधुर, इसका यानी कि रस जो है वो मधुर है। विभीतकम स्वादुपाकम कसायम, कसाय रस भी है। कफ पित्तनुत, कफ और पित्त का शमन करता है, मूल रूप से कफ का शमन करता है। और इसका जो उपयोग है वह आप देखिए, खांसी में, गले के दर्द में, स्वरभंग में, यानी कि जब गला बैठ जाता है उस स्थिति में, श्वास में इसका प्रयोग किया जाता है। शहद मिला करके कर सकते हैं। जिनके परेशानी है यानी कि मधुमेह की, तो इसका प्रयोग उष्ण जल के साथ में कर सकते हैं। और इसके अतिरिक्त अजीर्ण में भी यह उपयोगी है। ऐसी स्थिति में सौंठ के साथ में इसका प्रयोग किया जा सकता है, सौंठ और गुड़ मिला करके। और बहुत ही अच्छी औषधि है। यह औषधि भी आयुर्वेद औषधालयों में राजकीय आपूर्ति में आती है। और इसका प्रयोग 2 से 3 ग्राम 4 ग्राम की मात्रा में, आधा से 1 चम्मच की मात्रा में सुबह शाम हम कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर यह योग